अगर चुपचाप रहकर दुश्मन को मिटाना है तो मेरी ये 3 बातें ध्यान से सुनो। नंबर 1, अपनी ताकत कभी जाहिर मत करो, क्योंकि शेर शिकार से पहले दहाड़ता नहीं, वो सिर्फ सही वक्त का इंतजार करता है। नंबर 2, दुश्मन को जवाब मत दो, उसे उसकी औकात पे छोड़ दो। समय जब पलटता है तो बिना शोर के हिसाब चुकता करता है। नंबर 3, खुद को इतना मजबूत बना लो कि तुम्हारी तरक्की ही उसकी सबसे बड़ी सजा बन जाए। जब तुम ऊपर उठोगे, दुश्मन अपने आप नीचे गिर जाएगा।